आज हम बनाएंगे काढ़ा। सर्दी जुखाम खांसी के लिए काढ़ा बनाएंगे। तो काढ़ा बनाने के लिए हमने लिया है 2 चम्मच गुड़, 1/4 चम्मच हल्दी, 5 तुलसी के पत्ते, आधा चम्मच अजवाइन, 1 टुकड़ा छोटा सा अदरक का, 4 इलायची छोटे वाली हरे वाली, 4 लौंग, 7-8 काली मिर्च। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो काढ़ा बनाने के लिए हमने लिया है एक पतीला, और अब हम गैस ऑन कर देंगे और इसमें डाल देंगे हम 1.5 गिलास पानी। ये 1 गिलास और ये आधा गिलास, हम 1.5 गिलास पानी डाल देते हैं। और इसमें हम डाल देंगे गुड़, ये हल्दी, 1/4 चम्मच हल्दी लिया हमने, ये हल्दी डाल दी। और ये डाल देंगे हम तुलसी के पत्ते और ये अजवाइन। आधा चम्मच अजवाइन लिया हमने, ये भी हम डाल देंगे। और ये जो काली मिर्च, लौंग, इलायची और अदरक है, इनको हम मोटा मोटा कूट कर डालेंगे। तो इनको हम कूट लेते हैं, थोड़ा सा दरदरा दरदरा कूट लेते हैं। इनको हमने पीस के नहीं डालना है, अगर पीस के डालेंगे तो ये गले में लगेंगे, इसलिए हम इनको दरदरा दरदरा कूट के डाल देते हैं। क्योंकि काली मिर्च बहुत ही अच्छी होती है, बहुत फ़ायदेमंद होती है। और लौंग और इलायची तो वैसे ही गर्म होते हैं, और सर्दी में चाय में डाल के पी लें तो भी अच्छी होती है। तो ये डाल देते हैं हम काली मिर्च। अब लौंग और इलायची और डाल देते हैं हम। इलायची और लौंग, इनको भी हमने ज़्यादा बारीक नहीं कूटना है, बस थोड़ा सा मोटा मोटा कूटना है। और अब हम कूट लेते हैं अदरक। तो ये अदरक भी हम डाल देते हैं अब इसमें। अब इसको हम उबलने देते हैं। आधा गिलास पानी ख़त्म करना है हमें, 1 गिलास पानी बचाना है, क्योंकि हमने 1.5 गिलास पानी डाला है। तो उबल कर ये जब तक आधा गिलास पानी ख़त्म होगा, तब तक ये सारे इसमें जो हमने डाले हैं इलायची, लौंग, अजवाइन, सब कुछ ये उबल जाएंगे और इसका सारा कस पानी में आ जाएगा। तो उसके बाद हम गैस बंद करेंगे, इतने हम इसको उबाल लेंगे। इसको हम थोड़ा सा चम्मच से हिला देते हैं ताकि अच्छी तरह से मिक्स होके अच्छी तरह से उबल जाए। ये काढ़ा बहुत ही फ़ायदेमंद होता है खांसी जुखाम में, और जब गला खराब हो तो भी इसको ले सकते हैं। ज़्यादा छोटे बच्चे को ना दें, और 4-5 साल का बच्चा है तो उसको आप 2 चम्मच ये काढ़ा पिला सकते हैं। और जो बड़े हैं वो चाय वाले कप से 1 कप काढ़ा पी सकते हैं। 1 टाइम पी लो या फिर 2 टाइम भी पी सकते हैं, सुबह शाम 2 कप पी सकते हैं। काढ़ा हमारा उबल गया है, हमने 5 से 7 मिनट तक काढ़े को उबाला है। काढ़ा अच्छी तरह से उबल गया है। अब हम गैस बंद कर देते हैं और काढ़े को छान लेते हैं। तो काढ़े को हमने छान लिया है, और अब ये काढ़ा हमारा बिल्कुल तैयार है। और ये घर की में, रसोई में जो चीज़ें पड़ी होती है उन्हीं चीज़ों से बन जाता है। आपको बाहर से चीज़ें लाने की ज़रूरत नहीं पड़ती, जैसे कि लौंग, इलायची हम किचन में रखते हैं, तो उन्हीं चीज़ों से काढ़ा बनाकर आप तैयार कर सकते हैं। और इसको सुबह शाम 2 टाइम पी लीजिए, खांसी जुखाम बिल्कुल ठीक हो जाएगा। गला ख़राब हो तो भी ठीक हो जाएगा।